हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आप सोच रहे होंगे मेरे 2-4 दिनों से वीडियो शॉर्ट्स मतलब यानी कि क्यों नहीं आ रहे हैं। तो गाइस उसका रीज़न ये है कि कहीं मैं हो गया थोड़ा सा बीमार, तो मैं अब धीरे धीरे रिकवर कर रहा हूँ। और आज मैंने एक वीडियो डाली है। तो गाइस मैंने उस वीडियो छोटी सी शॉर्ट डाली थी, उसमें बताया था कि हमने जो है दिल्ली व्लॉग हमारा आने वाला है, वो जल्दी आएगा गाइस 2-4 दिनों में। तो मैं आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूँ, यानी कि मतलब गेम जो आपने कभी खेली नहीं होगी। तो आप ये देखिए, ये हिल क्लाइंब रेसिंग खेली किसी ने 3D वाली गेम खेली है, इंडियन बाइक तो हर बंदे ने खेली है। तो मैं आपको एक्सट्रीम कार साउंड सुनाने वाला हूँ, बहुत ही मस्त गेम है। जल्दी जाकर प्ले स्टोर में डाउनलोड कर लो एक्सट्रीम कार साउंड, ठीक है। तो मैं फटाफट से इसको ऑन कर लेता हूँ। नीचे मैंने स्टार्ट दबा दिया है। अब देखते हैं हमें अल्फा रोमियो, एफसी स्पाइडर, एस्टन मार्टिन, वैनपुश, ऑडी RS4, ऑडी Q7, BMW M3, M5 सीरीज। तो वही मेरे को नहीं चलानी, मैं चलाता हूँ लैम्बोर्गिनी गलाडो। ये बड़ी सबसे मस्त साउंड लगा इंजन की बात है ना। और आपको फील आने लगेगा कि लैम्बोर्गिनी गलाडो भी चला रहे हो, फ़ोन की फ्लैश लाइट दिख सकती है। तो ये देखिए, सुनिए। तो गाइस आपने सुन ही ली होगी। और नेक्स्ट गाड़ी देखते हैं, डॉज चैलेंजर, फोर्ड मस्टैंग शैल्पर GT 350, 1900 गेयर RS, एयर कार्बन डाइऑक्साइड, लेक्सस LFA, मर्सिडीज AMG E63S, मसराती लवंते, मैक्लेरन मस्ट, मिनी कूपर, ओपेल करोसा, पोर्शा। किसे बताना, ये 2 यूट्यूबर के पास पोर्शा है, एक के पास ब्लैक, एक के पास येलो, पर उन्होंने भी ब्लैक करा ली होगी शायद से। तो आप कमेंट्स में बताना कि कौन है वो। और नेक्स्ट पोर्शा MA कैन GTS। गई एक यूट्यूबर ने बताया है, उसके कॉलेज में जो है वहाँ पे एक SUV टाइप खड़ी थी, वो बता देना। वो सारे जानते होंगे, स्कोडा ऑक्टिवा, सीट लेन कूपर। वही सबसे रेयर कार आज तक मैंने देखी है, वही मैंने देखी ऑडी R8 अमेरिका में। ऑडी R8 ये सब सिंपल है। वही वहाँ पे लैम्बोर्गिनी गलाडो जल्दी है। यहाँ पे वो नहीं रहती अल्टो सिंपल वाली, वही वहाँ पे सबसे रेयर कार जो एक आधी दिखने वाली है वो है वो कौन सी, ये वॉक्सवैगन पोलो GTI। ये भी रेयर कार्स में आती है, पर ज़्यादा नहीं आती है। एक बार जीप रैंगलर भी बहुत बड़ी कॉमन है। सबसे रेयर कार लैम्बोर्गिनी अवेंटडर।